वालेकुम जी। ये माशाल्लाह से पैरेट बीक लॉन्ग टेल सील में 40-40 दिन का चूज़ा जा रहा है। आरिफ तबस्सुम भाई फ्रॉम लाहौर, ठीक है माशाल्लाह। पहले हमारे साथ शामू में बिजनेस कर रहे हैं। शामू में इन्होंने हमसे चूज़े हमें वापस सेल कर रहे हैं, बड़ा पेयर खरीदा। इसके अलावा पैरेट बीक में मेल इन्होंने हमसे बाय किया और अभी ये चूज़े इन्होंने बाय किया जी कि इनको कल को 5 महीने बाद डबल कीमत पे अगर वापस सेल करना चाहेंगे तो हमें वापस सेल कर देंगे, या फिर अपने मेल के साथ एडिशनल फीमेल्स ऐड कर लेंगे और पैरेट बी की भी ब्रीडिंग करवा कर हमारे पास सेल करेंगे। तो आप भी इस नस्ल के पीछे, जिसके पीछे गोरे पागल हो रहे हैं, दिए गए नंबर्स पर रब्ता करें और अपनी बुकिंग करवाएं और इन चूज़ों के मालिक बने। जज़ाकल्लाह खैर।